कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। आज हम आ गए हैं एक नए वीडियो के साथ। आज हम आपको नई नई चीज़ें दिखाएंगे। अभी देखिए, अभी हम आ गए हैं यहाँ आलू के खेत में। देखिए यहाँ आलू है जो कि अब पूरा जल चुका है। इसको हमको खनना है। अभी खन के दिख रहे हैं। ये देखिए दोस्तों, मेरा आलू की खुदाई चालू हो गया है। आलू हम खोद रहे हैं। देखिए इतना आलू निकला है, बहुत ही अच्छा आलू। हालांकि थोड़ा छोटा है लेकिन बहुत ही अच्छा। देखिए इतना निकला है, इतना यहाँ निकाले हैं। अभी इतना बाकी है। अभी आगे और भी खोदने वाले हैं, देखते हैं कितना निकलता है।